बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। वीडियो जो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ ये है वीगन पोटैटोज़ रेसिपी। नेट से चाइनीज़ रेसिपी देखकर ये मेरा बहुत अच्छा एक्सपेरिमेंट रहा है। इसके लिए मैंने 4 आलू बॉयल किए हैं और 4 चम्मच कॉर्नफ्लावर के डालूँगी। अब हाथों की मदद से इसको मिक्स करना है और एक डो तैयार कर लेनी है। अगर ये थोड़ी नरम हो तो मज़ीद कॉर्नफ्लावर मिला सकते हैं। अब इस तरह से रोल करते करते इसको कट लगा के पीसेस में डिवाइड कर लेना है। और अब दोबारा से इनको रोल करते करते कट लगाते जाएंगे और पीसेस को दोबारा से रोल करेंगे तो ये स्ट्रिप्स पतली होती जाएंगी। जो रेसिपी मैंने नेट पर देखी है उसमें उन्होंने इनको कट लगा के और फिर बॉयल किया है, लेकिन मुझे उनका बॉयल करना बिल्कुल भी पसंद नहीं आया, तो मैंने अपने तरीके से फ्राई कर लिया है। इससे मज़ीद ये बहुत मज़े की बनी और क्रिस्पी क्रिस्पी सी और टेस्टी। तो इसलिए जो दिल को अच्छा लगे वो करना चाहिए, ना कि हमें दूसरों को कॉपी करना चाहिए। और ये इस तरह से मैंने ये स्ट्रिप्स तैयार कर ली हैं। अब इनको कट लगाने हैं। तो अच्छी तरह तैयार हुई हुई है, ये इजीली कट रहे हैं। ये पैन में ऑयल गरम करूँगी मीडियम आंच पर और फिर इसको लो कर दूँगी, क्योंकि तेज़ आंच पर ये जल जाएंगे। और ये कितना प्यारा माशाल्लाह लाइट ब्राउन कलर है। साथ से मैंने कुछ मसाले तैयार किए हैं, ये प्याज है, वाइट तिल है, कूटा हुआ थोड़ा सा लहसुन और हरी मिर्च, चिली फ्लेक्स। अब 1 चम्मच ऑयल डालकर इनको हल्का हल्का सा सिर्फ सौते करना है बस। ये प्याज और ये वाइट तिल। और अब इसमें ये विगन डालने हैं। हल्का सा नमक, क्योंकि सोया सॉस, चिली सॉस और विनेगर ये डालना है, तो इसलिए नमक एहतियात से डालना है बहुत। इनसे जिस तरह जूसी जूसी से बन जाता है। और अगर जिसको ये पसंद नहीं है वो इमली डाले, नींबू डाले, अपनी मर्ज़ी है, सिरका ना डालें, लेकिन मुझे ये चीज़ें पसंद हैं। अब इनको अच्छी तरह से मिक्स करना है। और डिश आउट करूँगी।
मेरा तो ये बहुत अच्छा एक्सपेरिमेंट रहा, आप भी ज़रूर ट्राई करें और प्लीज़ रिक्वेस्ट है आपसे कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक किया करें। मुझे आपकी सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। अल्लाह ताला आपके लिए भी आसानियाँ पैदा फ़रमाए और अल्लाह ताला आपको खुशहाल रखे। आमीन। अल्लाह हाफ़िज़।